तो दोस्तों ये है मारुति सुजुकी की आर्टिका कंपनी सीएनजी गाड़ी है। और इस गाड़ी में प्रॉब्लम ऐसा आ रहा है, आप देख सकते हो ये गाड़ी कंपनी सीएनजी, ये स्विच आपको दिख रही होगी, इस स्विच से पता चलता है कि ये कंपनी की स्विच है। और इसका पॉइंट चालू करके मैं आपको दिखा देता हूँ, ये स्टेबल रहती है लाइट इस तरह से, ठीक है। गाड़ी स्टार्ट करने पर भी थोड़ी देर बाद जल्दी से सीएनजी में आ जानी चाहिए, लेकिन वो नहीं आ रही थी। इसके लिए हम इसके अंदर क्या क्या प्रॉब्लम है वो सब आपको इस वीडियो में दिखाने वाले हैं। तो वीडियो को शुरू करते हैं उससे पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही ना भूले। तो अभी देख सकते हैं ये ग्रीन वाली जो लाइट है वो ब्लिंक कर रही है, ऐसे ही ब्लिंक करती रहती है गाड़ी स्टार्ट होने के बाद भी। तो इसका क्या सॉल्यूशन है वो मैं सब आपको इस वीडियो में आगे आगे दिखाता रहता हूँ स्टेप बाय स्टेप। तो अभी सबसे पहले इसके स्पार्क प्लग खोल देते हैं और आपको दिखा देता हूँ क्या क्या करना होगा। तो सबसे पहले आगे आप देख सकते हैं इस तरह से हमने इसके कोयल और प्लग सारे खोल दिए थे, स्पार्क प्लग और कोयल। तो कोयल में हमें एक कोयल में थोड़ा बहुत प्रॉब्लम लग रहा है, बाकी सभी कोयल सही लग रही है। वो कोयल भी चेंज करेंगे साथ में, लॉन्ग टाइम से इसके स्पार्क प्लग भी नहीं चेंज किए थे, तो चारों के चारे प्लग भी हम चेंज करेंगे। तो मैं आपको पहले प्लग चेंज करके दिखाऊंगा, कोयल बाद में चेक करेंगे, पहले प्लग चेंज करेंगे। एक कोयल थोड़ी गड़बड़ है, 1 नंबर वाली, उसको हम चेंज करेंगे लेकिन वो लास्ट में करेंगे। इससे पहले प्लग लगा के नए प्लग डाल के इसको गाड़ी को स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तभी इसके प्लग में आपको निकाल के दिखा देता हूँ। आप देख सकते हैं इस तरह से ये प्लग सारे ख़राब हो चुके, शॉर्ट हो चुके। और मैं एक एक प्लग आपको कंप्लीटली देख सकते हो, इस तरह से बाहर से भी शॉर्ट है और अंदर से भी। तो सभी प्लग मैं आपको दिखा देता हूँ। इस तरह से आप देख सकते हो ये प्लग के ऊपर जंग लग चुका है और 20,000 से ऊपर जाने के बाद प्लग की ऐसी हालत हो जाती है, तो इसको टाइम पे हमें चेंज करना होता है, ठीक है। तो ये कंपनी सीएनजी, इसके अंदर कोई गैप वगैरह हम सेट नहीं करेंगे प्लग का, डायरेक्टली इसको लगा देंगे। लेकिन कौन से प्लग लगाएंगे वो मैं आगे आगे आपको वीडियो में दिखाता रहूँगा। तो ये गाड़ी सीएनजी में ना आने का प्रॉब्लम रहता है। अगर कंपनी सीएनजी है तो इसका प्लग लॉन्ग टाइम पे भी आप चेंज कर सकते हो, बाकी 20,000 पे चेंज करोगे तो कोई प्रॉब्लम नहीं आता है, उस चीज़ का हमें ध्यान रखना होता है। तो सारे के सारे प्लग आप देख सकते हो, ये 3 नंबर वाला प्लग भी अंदर से भी इस तरह से जंग लग चुका है, इसका मतलब ये खराब हो चुका है, ठीक है। इसी तरह से सारे के सारे प्लग भी हम चेंज करेंगे और कोयल वगैरह जो भी लगेगा इसमें हम चेंज करते रहेंगे। तो इसको भी आप देख सकते हो, बाहर से भी जंग लग चुका है और अंदर से भी जंग लग चुका है इसके अंदर। तो अभी 2 नंबर का निकालते हैं और 1 नंबर का, दोनों ही प्लग मैं आपको निकाल के दिखा देता हूँ वो भी। तो अभी आप देख सकते हो ये 2 नंबर का प्लग है और 2 नंबर और 1 नंबर दोनों का, सभी के चारों प्लग हमने इसके निकाले और चारों के चारों खराब है, आप देख सकते हो। तो ये चारों के चारों प्लग सबसे पहले हमें चेंज करने होते हैं, झटका ले रही है। तो देख सकते हो आप, सबसे पहले मैंने ये जेन्युइन मारुति सुजुकी के ही इसके अंदर लगाए और बॉक्स के अंदर ये चैम्पियन के प्लग आते और इसका गैप वगैरह हमें सेट करने की ज़रूरत नहीं है। कंपनी सीएनजी है तो इसमें डायरेक्टली लगा लोगे तो भी ये 20,000 किलोमीटर तक कोई प्रॉब्लम नहीं आता। बाकी गैप सेट करने की इसमें ज़रूरत नहीं होती है कंपनी सीएनजी में। आफ्टर मार्केट सीएनजी लगाए तो ही आपको इसका गैप सेटिंग करना है, बाकी कोई सेटिंग करने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। तो अभी इसको हम फटाफट से लगा लेते और फिर फिटिंग करके चालू करके गाड़ी को आपको एक बार दिखा देता हूँ कि गाड़ी सीएनजी में आ रही है या नहीं आ रही है, ठीक है। उसके बाद भी अगर कोई झटका वगैरह रहेगा तो उसका कोयल का चेंज करना होगा, वो हम चेंज करके फिर भी आपको दिखा देंगे। तो इसको फटाफट से हम फिटिंग कर लेते हैं और फिर आपको दिखा देता हूँ मैं आगे आगे। अभी इसके सारे प्लग और कोयल हमने एक बार ऐसे ही लगा लिए और गाड़ी को स्टार्ट करके चेक करने के लिए इसके कोयल के ऊपर के पॉइंट अभी हमने फिटिंग नहीं किए और गाड़ी को एक बार स्टार्ट करके चेक कर लेंगे। कंपनी सीएनजी है फिर भी। तो इसको आप देख सकते हो इस तरह से मैं इसको गाड़ी को स्टार्ट कर लेता हूँ पहले और आपको दिखा देता हूँ कि कैसा परफॉर्मेंस है।
वैसे कोई वाइब्रेशन वगैरह नहीं है, लेकिन नॉर्मल मिक्सिंग कर रही है ऐसा लग रहा है, आपको दिख रहा होगा नॉर्मल मिक्सिंग लग रहा है। इस तरह से नॉर्मल मिक्सिंग कर रही है। और अंदर से देख लेते हैं सीएनजी में आई है या गाड़ी नहीं आई है अभी तक, ठीक है। अभी एक्सीलेटर करके आप चेक कर सकते हो। इस तरह से सीएनजी में गाड़ी इतनी टाइम में आ जानी चाहिए थी, लेकिन वो अभी तक नहीं आई है, ठीक है। तो इसके लिए हम चेक इंजन का डायरेक्ट कोई स्कैनर लगा के चेक करने की हमें ज़रूरत अभी इसमें नहीं है, लेकिन इसका कोयल एक नॉर्मल थोड़ा मेरे को शॉर्ट लग रहा है, तो उसको हम चेंज कर लेंगे। तो अभी तक भी गाड़ी सीएनजी में नहीं आई है, ठीक है। और आएगी तो भी लॉन्ग टाइम के बाद, कभी कभी आ जाती, कभी कभी नहीं आती है। तो अभी आप देख सकते हो इस तरह से सीएनजी में आ चुकी है, ठीक है। सीएनजी में तो अभी आ रही है, लेकिन नॉर्मल सा परफॉर्मेंस में थोड़ा हमें वीक लग रही है कि जैसा पिकअप चाहिए ऐसा नहीं है। अभी आप देख सकते हो इसका पिकअप जैसा चाहिए ऐसा नहीं है। तो इसके लिए इसकी कोयल भी चेक करेंगे। अभी आपने देखा रेस करने पे गाड़ी का पिकअप जैसा चाहिए था ऐसा नहीं था। तो अभी इसका स्पार्क प्लग का कोयल जो ऊपर का 1 नंबर का है वो मैं आपको दिखा देता हूँ। ये वाली कोयल हम चेंज करेंगे, थोड़ी बहुत शॉर्ट लग रही थी हमें, इसमें थोड़ा प्रॉब्लम लग रहा था। इसका सॉकेट निकाल के हमने चेक किया तो थोड़ा प्रॉब्लम था, ये गाड़ी इतना परफेक्टली काम नहीं कर रही थी ये सॉकेट निकालने पे, ठीक है। उसको हमने चेंज करके ये वाली नई वाली लगा देंगे कोयल को, और नई कोयल को फिटिंग कर लेते हैं। तो इस तरह से हमने फिटिंग कर ली, और आप देख सकते हैं इस तरह से ये वाली कोयल यहाँ से कट चुकी थी, तो यहाँ से थोड़ी बहुत शॉर्ट हो रही थी, उसकी वजह से ये प्रॉब्लम आ रहा था। अभी मैं आपको ये वाली फिटिंग करके नई वाली फिटिंग कर दी, अभी इसका सॉकेट लगा दिया है, और आपको गाड़ी स्टार्ट करके दिखाता हूँ कितना फ़र्क रहता है दोनों में। ये नॉर्मल सा शॉर्ट रहता था, सॉकेट निकालने पे हमें पता चला कि ये जैसा थोड़ी बहुत गाड़ी सॉकेट निकालने पे बतानी चाहिए वो नहीं दिखा रही थी, ठीक है। तो अभी आप देख सकते हो देख सकते हो ये चेक लाइट भी ऑटोमेटिकली इसकी चली गई है, ठीक है ना। ये कोयल चेंज करने पे ये चेक लाइट भी चली गई है, तो मतलब ये कोयल ही शॉर्ट थी। और सीएनजी में भी अभी जल्दी से आ जाएगी गाड़ी। और सीएनजी में आने के बाद मैं एक्सीलेटर करके आपको दिखा देता हूँ कि किस तरह से ये परफेक्ट काम कर रही है, स्मूथली चलेगी, पिकअप भी कंप्लीट आएगा। और सब के लिए ये कोयल और प्लग हमें चेंज करने पड़े, तो इतना ही सिस्टम रहता है इसका। और आप देख सकते हैं इसका एक्सीलेटर कैसा मैं जैसे दे रहा हूँ वैसे आप देख सकते हो। ये ऐसी चालू करके भी मैं आपको दिखा देता हूँ। इसी तरह से परफेक्ट रहनी चाहिए। तो इतना ही था दोस्तों वीडियो में। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ही ना भूलें। मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।